एल्विश यादव की जी वैगन देखने के बाद मैं भी जी वैगन लेने गया, पर गलती से बगल वाले कॉफी मशीन शोरूम में चला गया। एक जी वैगन आती है 3 करोड़ रुपए की। उतने में मैं 30,000 रुपए वाली 1000 कॉफी मशीन खरीद लूंगा और सबको कैफे, ऑफिस और मॉल्स में किराए पर लगा दूंगा। एक कॉफी मशीन दिन में 300 रुपए कमाएगी, उसमें से 100 रुपए खर्च निकाल दो तो 200 रुपए बच गया। अब 1000 मशीन मल्टीप्लाई 200 रुपए इक्वल टू 2 लाख रुपए रोज का मुनाफा। महीने में 60 लाख रुपए और साल में 7 करोड़ 20 लाख रुपए। कुछ साल में आराम से जी वैगन ले लो, उसके बाद मशीन से जो पैसा आता रहेगा वो अलग। यही होता है रिच माइंडसेट।